ये रेड विस्कर्ड बुलबुल बैठी है। इसके सर पे एक कलगी सी होती है और चीक्स वाले रीजन में रेडिश कलर या ऑरेंज कलर होता है। इससे पहले इसको रेड चीक्ड बुलबुल भी कहते थे। वेंट का कलर रेड होगा इसमें भी। ये रेड विस्कर्ड बुलबुल रॉबिन, और यहाँ पर एक डव भी बैठी थी, वो उड़ के चली गई है। ये वाइट थ्रोटेड किंगफिशर कॉल कर रहा है, देखिए एक और बैठा हुआ था यहाँ पे। शाम हो रही है दोस्तों और आसमान बिल्कुल साफ है। सूरज की लालिमा आपको दिख रही है बादलों में। बरसात के समय पहाड़ों की खूबसूरती देखते ही बनती है। तो जब बारिश बहुत तेज होती है और कई घंटे कई दिनों तक लगातार होती है और उसके जो एंड रिजल्ट होते हैं वो थोड़ा सा डरावना होता है। तो मानसून में आप जरूर आइए घूमने, लेकिन प्रिकॉशन के साथ। दोस्तों ये जहां तक मुझे लगता है टिकल्स ब्लू फ्लाई कैचर है। टिकल्स ब्लू फ्लाई कैचर यहाँ पे दिखती है, मैंने चेक किया ई बर्ड में भी, और समर टाइम में ही दिखती है। ब्लू थ्रोटेड ब्लू फ्लाई कैचर के साथ इसका कंफ्यूजन हो रहा था। ज्यादातर जो मैंने आईडी क्रॉस चेक करने की कोशिश की, लोगों ने बोला ब्लू थ्रोटेड भी हो सकता है, लेकिन ज्यादा चांसेस इसके टिकल्स ब्लू फ्लाई कैचर के ही हैं। कुछ लोगों ने ये भी कहा कि जुवेनाइल हो सकता है। तो ये एक ही बार दिखा मुझे, मैंने कोशिश की कि फिर से दिख जाए, लेकिन एक ही बार ये मुझे दिख पाया। अब यहाँ पर आप देखिए थोड़ा सा पानी इकट्ठा है, तो ये बर्ड बाथ का काम करता है। तो जो बर्ड वॉचिंग में इंटरेस्टेड है उनको मैंने हमेशा दो ही चीजें कही हैं। पहली बात कि आपको पेशेंस रख के काफी देर बैठना पड़ेगा, सुबह और शाम जिस समय बर्ड ज्यादा मिलती हैं। और दूसरा ये कि अपने घर के आप जहाँ के आसपास फलों वाले पेड़ लगाइए और थोड़ा बर्ड बाथ का अरेंजमेंट कीजिए। ये देखिए बहुत देर से ये कॉल कर रही है और मैं लोकेट ही नहीं कर पा रही थी। मॉनसून में एक्चुअली एक चैलेंज होता है कि फोलिएज के बीच में बर्ड को लोकेट करना बड़ा मुश्किल होता है। इसका जो सर पे स्पाइक सी निकली हुई है, ये बंटिंग ही है, वही क्रेस्टेड बंटिंग की मेल लग रही है। और इसकी कॉल भी आप सुनिए। देखो बैक वाला साइड इसका रूफस है, ऊपर वाला पार्ट जो अपर बॉडी है डार्क नेवी ब्लू है, और जो इसकी बीक है वो पिंचेस की तरह है। देखिए ये कॉल भी कर रही है। अच्छी साइटिंग मानी जाती है क्रेस्टेड बंटिंग। ये ओरिएंटल गार्डन लिजर्ड है या कुछ और है, ये तो मुझे नहीं पता। रेप्टाइल्स के बारे में ज़्यादा आइडिया नहीं है। हालांकि जो ओरिएंटल गार्डन लिजर्ड है उसकी तरह नहीं लग रहा है, ये थोड़ा कुछ और अलग कोई स्पीशीज़ होगी। आप लोग भी बताइएगा क्या स्पीशीज़ है ये। बिल्कुल पास से बार्किंग डियर बोल रहा है और कुत्ते भी भौंक रहे हैं थोड़ी देर पहले। प्लम हेडेड पैराकीट्स का एक झुंड उड़ के जा रहा है। ये देखिए प्लम हेडेड पैराकीट की फ़ीमेल है। मैंने एक शॉर्ट्स बनाया था जिसमें स्लेटी हेडेड पैराकीट और प्लम हेडेड पैराकीट की फ़ीमेल, इन दोनों के बीच का डिफरेंस बताया था। वो दोबारा बताती हूँ। स्लेटी हेडेड थोड़े और हाई एल्टीट्यूड पे पाया जाता है, और इसके जो सर का कलर होता है स्लेटी हेडेड पैराकीट का वो डार्क ग्रे होता है, जबकि इसमें लाइट ग्रे है। बीक के कलर में भी फ़र्क है, येलो होता है एक में और एक में ऑरेंज होता है जो स्लेटी हेडेड है। और जो टेल फेदर्स हैं उसमें भी कलर का फ़र्क होता है। बारिश आ गई है, बकरियां जल्दी जल्दी भाग के अपने घर जा रही हैं।
पूरे घने बादल हैं, बहुत तेज़ बारिश तो नहीं हो रही है लेकिन है ठीक ठाक। ये वाइट थ्रोटेड किंगफिशर को देखिए क्या मज़े से बैठा हुआ है, अब उड़ के गया ये, तो बहुत देर से यहाँ बैठा हुआ था। एक्चुअली यहाँ छोटे छोटे मेढक वगैरह आ जाते हैं पूल के पास में, तो ये सब खाने के चक्कर में ही आया होगा। खाया कि नहीं पता नहीं, मैंने तो जितनी देर देखा कुछ पकड़ा नहीं था। बारिश के बाद देखिए धूप तेज़ निकल गई है, लेकिन अब शाम हो रही है, मतलब 4:30-5 बजे लोग अपनी गाय भेड़ बकरियां जो भी बाहर चर रही हैं उनको कोशिश करते हैं कि अपना जो जानवरों को सुरक्षित रखने की जगह है वहाँ ले जाएं। तो अब ये गाय को हाँक के ले जा रहा है ये व्यक्ति, ये देखिए। अभी एक गाय इधर भी है, यहाँ पे कहीं पे चर रही थी। ये है मेरे ख्याल से यहाँ पे। क्योंकि क्या होता है कि शाम के समय और आधे 1 घंटे बाद लेपर्ड्स वगैरह का निकलने का समय हो जाता है, और शाम होते ही बार्किंग डियर, कुत्ते और पीकॉक की अलार्म कॉल, ये कल भी सुन रहे थे शाम को, रोज़ ही रहता है। तो अगर ये समय पे अपने जानवरों को नहीं संभाल लेंगे तो उनमें से भी कोई जो है लेपर्ड का शिकार हो सकता है। पहाड़ों के गाँव में देखिए लाइफ बड़ी टफ होती है, सारा दिन इनका इसी काम में जाता है। कौन सा जानवर किधर निकल गया, उसको वहाँ से हाँक के लाना। जो थोड़ी बहुत फसल उगाते हैं, इस समय तो शायद कोई फसल नहीं लगा रखी है, सब्जियाँ वगैरह हो सकता है लगाया हुआ हो, उसकी रक्षा करना। रात से लगातार बारिश हो रही है। अभी यहाँ पे इंडियन शॉर्ट विंग कुक्कू की आवाज़ सुनाई दे रही थी, फ़ोन से तो रिकॉर्ड किया है मैंने शॉर्ट्स में अभी। और इसी को काफल पाको बर्ड बोलते हैं। अगर आपको याद हो, जो कोलू चौड़ में मैंने वीडियोस बनाए थे उसमें सामने दिखाया भी था इंडियन शॉर्ट विंग कुक्कू, और उससे रिलेटेड जो लेजेंड है यहाँ उत्तराखंड में काफल पाको बर्ड, जो उसका नाम पड़ा है वो क्यों पड़ा है उसके बारे में मैंने बताया था उसमें। अभी इंडियन शॉर्ट विंग कुक्कू की आवाज़ आ रही थी यहाँ पर। सामने वाले पहाड़ पे अब धुंध इकट्ठा होने लग गई है। लगातार बारिश हो रही है रात से। अब यहाँ पे ड्रोंगो अपने कीड़े पकड़ने का काम जारी रख रही है बारिश के अंदर भी। इंडियन शॉर्ट विंग कुक्कू की भी कॉल आ रही थी, टेला बर्ड की कॉल आ रही है, बुलबुल और मैना की कॉल भी आ रही है। और ब्लैक फ्रैंकोलिन भी बोल रहा है सामने वाले पहाड़ से। ये नदी नीचे बहनी शुरू हो गई है। देखिए थोड़ी सी धीमी होती है बारिश के बाद वापस से फिर तेज़ हो जाती है। वही मैं छाता लेकर खड़ी हूँ, बाहर रिकॉर्डिंग कर रही हूँ। शाम होने वाली है, सारा दिन ही आज बारिश होती रही, कभी थोड़ी ज़्यादा कभी थोड़ी कम, बीच में सिर्फ 1-1.5 घंटे के लिए रुकी थी। और अभी ये आवाज़ आपको सुनाई दे रही होगी, ये लाफिंग थ्रशेस का ग्रुप है, ये आप सुन सकते हैं। ये वाइट क्रेस्टेड लाफिंग थ्रशेस हैं, इनका पूरा ग्रुप है, इस एरिया में रेजिडेंट है। ये बर्ड्स भी अच्छा इंडिकेट करती हैं कार्निवोर्स को। अगर कार्निवोर का मूवमेंट हो रहा होता है तो जो बैबलर्स होते हैं, लाफिंग थ्रशेस होते हैं, इनकी कॉल को काफ़ी रिलायबल समझा जाता है।
ये पूरा ग्रुप है लाफिंग थ्रशेस का जो बोल रहा है। शाम के 6 बज रहे हैं और कल पूरी रात भी जो है बारिश तेज़ ही हो रही थी। इस समय प्रेडेटर्स के निकलने के चांसेस तो हैं। अभी भी कुछ जानवर चर रहे हैं और उनके मालिक कोशिश कर रहे हैं कि इकट्ठा करके घर ले जाएं। ये क्रेस्टेड बंटिंग की फ़ीमेल आ गई है यहाँ पे। काफ़ी दिनों से मेल जो है वो कॉल कर रहा था। तो टिपिकल ये भी पैसेरिफॉर्मिस के ही हैं। तो इनका जो सॉन्ग बर्ड्स हैं, क्योंकि तो मेटिंग के लिए इनके बड़े अच्छे नोट्स होते हैं। तो ये जो मेल था ये तो काफ़ी समय से यहाँ पे कॉल कर रहा था। अब आज ये फ़ीमेल दिख रही है मुझे। फीमेल में कलर्स ब्राइट नहीं है, इसलिए बड़ी आसानी से ये कैमोफ्लेज हो जाती है। और मेल अभी यहीं पर बैठा हुआ था। ये भी यहाँ पे बैठा हुआ है, ये देखिए। ये मेल है क्रेस्टेड बंटिंग का और यही कॉल कर रहा था। अब ये फीमेल आ गई है यहाँ पर। ये मेल अभी भी यहाँ पे घूम रहा है। इनकी फैमिली एम्बेरिजिडी है। ज़्यादातर ये घास के बीज ही खाते हैं। तो यहाँ पे अभी खाने पीने के लिए इनके लिए बहुत ज़्यादा अबंडेंट चीज़ें हैं और मोस्ट लाइकली अपना घोंसला भी आसपास ही कहीं बनाएंगे। फ़ीमेल थोड़ी छुप जा रही है बीच बीच में, दिख नहीं रही है। अब मैं एक्चुअली चश्मा भी लेके आना भूल गई हूँ। थोड़ी देर पहले तक बारिश हो रही थी, फिर धूप निकली, धूप के साथ भी बारिश आ रही थी। तो कैमरे की थोड़ी चिंता रहती है। फ़ोन पर तो उतना असर नहीं होता है, लेकिन कैमरे के लेंस में फंगस वगैरह लग सकता है। तो इसलिए अब ऐसा हुआ है कि धूप है, बहुत तेज़ नहीं है और बारिश बिल्कुल रुक गई है। तो जल्दी जल्दी में मैं छत पे आई, उससे पहले चश्मा लगाना भूल गई। दोस्तों, ये लेसर येलो नेप वुडपेकर है जो आप देख रहे हैं। कैमरा फुल जूम करके देख रही हूँ मैं, और ये बहुत दूर पेड़ के तने पर बैठा हुआ है। लेसर और ग्रेटर येलो नेप में अगर आपको फ़र्क करना है तो ये देखना पड़ेगा। इसमें जो मेल है लेसर येलो नेप का, उसके फोरहेड और फेस वाले रीजन में थोड़ा रेड मार्किंग्स मिलेंगे, जबकि ग्रेटर येलो नेप में ऐसा नहीं रहेगा। लेसर येलो नेप के फीमेल में भी रेड मार्किंग्स नहीं रहती हैं। बाकी दोनों ही वुडपेकर्स के सर पे पीले रंग के फेदर्स का टफ्ट मिलेगा। जो ग्रेटर येलो नेप है उसकी पूरी बॉडी यूनिफॉर्म आपका ऑलिव ग्रीन कलर का होगा, जबकि लेसर येलो नेप में आप देखेंगे बीच बीच में आपको रेड कलर के फेदर्स भी मिलेंगे। थोड़ा इसका चेस्ट जो है वो बार्ड होता है। तो ये जो तने के आसपास इस तरह से अपने चोंच से ठोक रहा है, कटफोड़वा इसको बोलते हैं इसीलिए, तो ये ऐसा नहीं कि अपना घर बनाने की कोशिश कर रहा है इस पेड़ में। लोग ज़्यादातर सोचते हैं कि जो वुडपेकर होता है वो सिर्फ अपना घर बनाने के लिए पेड़ के तने में छेद करने की कोशिश करता है। ऐसा नहीं है, वो अपना खाना भी पेड़ के तने पर ही ढूंढते हैं। और ज़्यादातर वुडपेकर्स का जो खाना होता है वो छोटे छोटे कीड़े वगैरह होते हैं जो पेड़ के बाक में, मतलब जो उसका तना होता है, जो छाल होती है, उसके अंदर उसके आसपास होते हैं। तो ये क्या करते हैं कि जब ये ठोकते हैं तने को तो वो कीड़े बाहर आते हैं, और उसके बाद इनकी जो जीभ होती है वुडपेकर्स की थोड़ी लंबी और स्टिकी होती है, कुछ कुछ वैसा ही जैसे कि छिपकली को आपने देखा होगा। जिस तरह से छिपकली या दूसरे रेप्टाइल्स अपने शिकार को पकड़ते हैं जो कि छोटे कीड़े होते हैं, उसी तरह वुडपेकर भी जब ये ठोकने के बाद कीड़े बाहर आते हैं तो अपनी जीभ बाहर निकालता है, उस पर कीड़े चिपक जाते हैं। इस पेड़ पर देखिए आम पके हुए हैं, उसकी लालच में बहुत सारी बर्ड्स वहाँ पे जा रही हैं। पैराकिट्स तो खास करके जाती ही हैं। ये प्लम हेडेड की फ़ीमेल, और इसके अलावा बाबेट, बुलबुल, ये सब भी जाते हैं। कॉपर स्मिथ बाबेट, ब्राउन हेडेड बाबेट तो है ही इस समय। ग्रेट बाबेट भी हो सकती है, हालांकि आवाज़ नहीं सुनी मैंने, लेकिन ग्रेट और लिनिएटेड बाबेट भी हो सकते हैं।
यहाँ पर एक ड्रोंगो बैठी हुई है। ये बादल नीचे आ गए हैं पहाड़ पे। अभी एक बार बारिश आके गई 10 मिनट के लिए। ये पहाड़ भी ढक गया था बादल से, अब ये क्लियर हो गया है। ये देखिए, ये वही लेसर येलो नेक वुडपेकर है। ये 2 दिन पहले भी दिखा था, लेकिन आज बिल्कुल नीचे आके बैठा है। उस दिन तो काफ़ी दूर से देखा था इसको। ये देखिए, बिल्कुल तने पे बैठा हुआ है। वुडपेकर्स की आदत होती है तने के चारों तरफ घूमते हैं ना, तो जब तने के पीछे वाले साइड में चले जाते हैं तब ये नहीं दिखते हैं। उसका मतलब ये नहीं है कि गायब हो गया। देखिए, अभी भी इसका जो पीले रंग का टफ्ट है इसके सर के पीछे वो दिख रहा है। ये इधर आ गया, ये देखिए। ये चेस्टनट टेल स्टारलिंग्स, जिनको ग्रे हेडेड स्टारलिंग भी बोलते हैं, ये उनका ग्रुप वापस आ गया है। बैबलर्स ही जो है बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब कर रहे थे दूसरी बर्ड्स को, अब ये भी आ गई हैं। स्टारलिंग्स ही बड़ी अग्रेसिव होती हैं। ये एक नीचे बुलबुल बैठी है, और ये चेस्टनट टेल्ड स्टारलिंग्स जो हैं ये भी बहुत अग्रेसिव होती हैं। ये आम के पेड़ पे लंगूर आ गया है और डाल हिला हिला के बहुत सारे आम नीचे गिरा दिए, और ये हाथ में लेके खा भी रहा है। चेहरा उसका पूरा दिख नहीं रहा है, लेकिन ये आम खाता हुआ दिख रहा है। बाकी पेड़ों से भी ये तो जैसे आ जाता है पूरा ट्रूप इनका, तो सारे फल डिस्ट्रॉय कर देता है। फिलहाल तो एक ही दिख रहा है, लेकिन और आ ही जाएंगे। स्वाद ले लेके पका हुआ आम खा रहा है। ये भी और ऊपर चढ़ा है पेड़ में। ये देखिए, डाल हिला हिला के गिरा रहा है नीचे। अब ये बकरियों को हाँक के नीचे लाया जा रहा है। ये देखिए, काफ़ी सारी बकरियां हैं। ऊपर गाय और घोड़ा अपने आप चल रहा है। यहाँ सामने ये राजू का मकान है, और इन जानवर सारे इसी के हैं। बकरियां जो है कंपैरेटिवली खड़ी स्लोप को ज़्यादा आसानी से मैनूवर कर लेती हैं। गाय होगी तो वो जो रास्ते बने हुए होंगे ना, उस पे चढ़ी है। अभी देखिए, ये डायरेक्टली जो स्टीप जो एरिया है ना, उस पे ये बड़ी आसानी से चढ़ उतर सकते हैं। बाकी जो माउंटेन गोट वगैरह होते हैं वो तो करते ही हैं। जो ये दूसरी गोट्स होती है नॉर्मल वाली डोमेस्टिक, उनमें भी क्षमता होती है। ये देखिए दोस्तों, ब्लू थ्रोटेड बार्बेट कितना प्यारा लग रहा है देखने में। ब्लू थ्रोटेड बार्बेट तो रेजिडेंट ही है इधर, मतलब ज़्यादा अपर हिमालयाज़ में नहीं मिलता। पहले एक बार मैंने कोटद्वार में एक स्पेशली बर्डिंग ट्रिप के लिए आई थी, वहाँ पर देखा हुआ मैंने दुगड्डा में। और अब ये देखिए, अभी पिछले वीक में एक बार और मैंने देखा था इसको, लेकिन अच्छे से रिकॉर्ड नहीं हो पाया था कैमरे में। कॉल तो बार बार मर्लिन में बताता रहता है कि ब्लू थ्रोटेड बार्बेट कॉल कर रहा है, विंटर मंथ्स में भी और समर में भी, लेकिन दिखा अब ये है। अभी देखिए, फिर से उड़ गया, यहाँ कहीं गया है इधर।
मॉनसून में क्या होता है, फोलिएज इतना थिक होता है, उसके बीच में बर्ड्स बैठी होती हैं, आपको वैसे आंखों से दिख रही होती हैं, लेकिन कैमरे में क्लियरली रिकॉर्ड करना बड़ा मुश्किल होता था। आज बड़ा लकी शॉट था, हालांकि स्टिल फ़ोटो मैं नहीं ले पाई, ना ही शॉट्स रिकॉर्ड कर पाई, लेकिन इस कैमरे से रिकॉर्ड कर लिया। अभी मुझे क्रिम्सन सनबर्ड भी दिखी थी। क्रिम्सन सनबर्ड भी इससे पहले एक बार देहरादून में देखा हुआ है मैंने, वो भी 4-5 साल पुरानी बात हो गई। अभी वेट कर रही हूँ बैठ के, दोबारा अगर क्रिम्सन सनबर्ड दिखेगी तो रिकॉर्ड करूँगी। बर्डिंग बहुत ज़्यादा पेशेंस का काम है। अगर आप देखेंगे कि आपको अच्छी 2-3 रिकॉर्डिंग मिलती है कई घंटों बैठने के बाद। अभी 3-4 दिन से धूप लगातार निकल रही थी, लेकिन आज बादल है, थोड़ी धुंध भी आ रही है, तो ज़्यादा तेज़ धूप रहने से बाहर बैठना बड़ा मुश्किल हो जाता है। इस तरह के मौसम में बर्ड्स भी निकलती हैं और बाहर बैठ के आप उनको ऑब्ज़र्व भी कर सकते हैं। ये देखिए एशियन टिट है, इसको पहले सिनरस टिट कहते थे। ये यहाँ पर जो थोड़ा सा पानी इकट्ठा है सीढ़ियों में, तो यहाँ पर ये आराम से जो है स्नान का आनंद ले रही है एशियन टिट। अब ये देखने में इतनी क्यूट है, लेकिन ये बहुत अग्रेसिव होती है। पहले भी कई बार मैंने शॉर्ट वीडियोस में बताया एशियन टिट के बारे में कि ये अपने आसपास दूसरे पक्षियों को ज्यादा टॉलरेट नहीं करती। ऑल्दो साइज में ये काफी छोटी है, लेकिन फिर भी ये डरती नहीं है। अभी ये इंडियन वाइट आई जस्ट जो है नहा के आई है। थोड़ा सा पानी यहाँ पे स्टेप्स में रहता है पूल के पास में, उसमें पक्षी नहाना पसंद करते हैं, क्योंकि पूल का पानी तो बहुत गहरा है, उसमें डुबकी मारना वो लोग पसंद नहीं करते। जो शैलो वाटर होता है, अगर वो थोड़ा सा पानी आप इंतज़ाम कर सकते हैं, जहाँ शैलो हो बिल्कुल, और उसमें थोड़ी पत्तियाँ वगैरह, डाल वगैरह आसपास पड़े हों। ये देखिए 2 हैं वाइट आई, तो इनको बिल्कुल नेचुरल एनवायरनमेंट, नेचुरल जैसे स्ट्रीम होता है उसकी फीलिंग आती है बर्ड्स को, और वो उसी जगह पे आती हैं। अभी 2 दिन पहले यहीं पर मैंने शॉर्ट्स रिकॉर्ड किया। ओरिएंटल मैकपाई रॉबिन के 2 जुवेनाइल थे। मैकपाई रॉबिन के अडल्ट तो दिखते ही हैं, लेकिन वो जो जुवेनाइल था 2 थे, उसमें जो फीमेल होती है उसके जैसा कलरेशन था बॉडी का, लेकिन जो फ्रंट का जो स्लेटी ग्रे वाला पोर्शन होता है, अभी इसमें एक है मैकपाई रॉबिन, और ये मैकपाई रॉबिन की फ़ीमेल है, ओरिएंटल मैकपाई रॉबिन की फ़ीमेल है। जब ये वाइट आई यहाँ नहाने आती है तो ये इसको भगाने की कोशिश करते हैं। अब ये देखिए ये एडल्ट है मैकपाई रॉबिन की जो फीमेल है, ये इसके अंदर घुसी हुई है अभी ये। तो इसका फ्रंट का स्लेटी ग्रे पोर्शन जो है आप देखिए काफ़ी प्रोमिनेंट है। जो नेक के पास वाला जो रीजन है वो स्लेटी ग्रे है, जबकि वो जो जुवेनाइल थे दोनों साइज़ में भी छोटे थे। बॉडी में ब्लैक, जो बैक का कलर है वो तो ऐसा ही था स्लेटी ग्रे, लेकिन जो फ्रंट वाला रीजन था वो उनका थोड़ा वाइटिश कलर का था, तो उससे मुझे लगा और साइज़ से भी लगा कि ये जुवेनाइल हैं।